हेलो दोस्तों, देखिए यहाँ चुस्ता खस्सी के यहाँ प्याज है, कच्चा मिर्चाई है, खीरा है, यहाँ ग्रेवी है, 2 रोटी है। आप लोग ऐसे प्यार दुलार दीजिए, सपोर्ट करिए।
आह, देखिए दोस्तों, 2 मिर्चाई रह दिया, अब पान में लग रहा है, और वो चुस्ता रह गया, अब कुछ नहीं। बाकी देखिए सब खा गए। दोस्तों बाय, लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा।